देखिए कराची में मूसलाधार बारिश का सिलसिला आज से शुरू हो गया है। जैसा कि पेशगोई की गई थी कि ये सिलसिला आज से शुरू होगा और फिर 14 अगस्त तक इसी तरह तेज बारिश का सिलसिला जारी रहेगा। लोगों को जहां मुश्किलात का सामना करना पड़ता है वो शहर के बल्दियाती निज़ाम है, कहीं सड़कें खराब हैं तो कहीं कीचड़ है।
ये आगे गाड़ी में खड़ी है। ये बाइकों का हाल भाई, बहुत बुरा हाल है बाइकों का।